लोग बोलते हैं कि अनकंफर्टेबल खुद हो रही है। भाई अनकंफर्टेबल नहीं हो रही थी, ऑब्वियसली मुझे पता है कि इसमें मेरे लेग्स दिखेंगे, इसमें मेरे हाथ दिखेंगे, मुझे कितना दिखाना है कितना नहीं। हवा चल रही थी, क्या मैं उड़ा के पूरा शो करती? नहीं, मैंने उसको ढका। मैं अनकंफर्टेबल नहीं फील कर रही। भाई क्या जमाना आ गया है, पहले की लड़की दुपट्टा गिर जाने पर ही ना कमरे में लुक लुक कर रोती थी, और आजकल की लड़कियां भाई सब कुछ दिखाने के बाद कहते हैं नहीं कुछ सही से दिखा नहीं है, हमारा सिस्टम है ना। कैसा लगा मेरा मजाक? और आजकल सरेआम दिखाने के बाद भी रो नहीं रहे, नहीं भाई शर्म आ रही है, बल्कि पूरा जोश दिखा रहे हैं। माना आजकल फैशन का दौर है, पर फैशन में कपड़े दिखाए जाते हैं, जिसम नहीं। सुधर जाओ बात नहीं, वरना गुद्दी नाप दूंगा एक एक की वहीं आके, ठीक है? हाँ।